एवरीवन, वेलकम बैक टू अवर चैनल अंशी वर्मा। आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं डेटा स्ट्रक्चर लेक्चर सीरीज। डेटा स्ट्रक्चर आपका एक कोर सब्जेक्ट है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग ब्रांच से, जो कि मेनली मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज थर्ड सेमेस्टर में अलॉट करती हैं स्टूडेंट्स को। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट लेक्चर इज डेटा स्ट्रक्चर। ओके, फर्स्टली हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन से। सो स्टूडेंट्स, data structure can be defined as the group of data elements which provides an efficient way of storing and organizing data in the computer so that it can be used efficiently. Okay, some examples of data structures are arrays, linked list, stack, queue, etc. They are the core and very important topic in your subject data structure. Okay, jo ki hum further detail mein padhne bhi wale hain upcoming lectures mein. Now, data structures are widely used in almost every aspect of computer science, that is operating system, compiler design, artificial intelligence, graphics, and many more. Okay, data structures are the main part of many computer science algorithms as they enable the programmers to handle the data in an efficient way. It plays a vital role in enhancing the performance of a software or a program, as a main function of the software is to store and retrieve the user's data as fast as possible. Okay, we are focusing about basic terminology about data structure. Okay, I hope ab tak aapko clear hoga what is data structure. Data structure are the building blocks of many programs or the software. Choosing the appropriate data structure for a program is the most difficult task for a programmer. Okay, किसी भी program को data को structure करने के लिए हमें एक particular data structure choose करना बहुत important होता है students, और ये एक difficult task होता है एक programmer के लिए। इसीलिए हमें different types of data structure पढ़ने होते हैं and उनको examine करना होता है, understand करना होता है। Okay, following terminology is used for as far the data structures are concerned. Okay, first one is data. What is data? Data can be defined as an elementary value or the collection of values. For example, student's name and its ID are the data about the student. I hope आपको example से clear हुआ होगा what is data. डेटा कुछ भी हो सकता है स्टूडेंट। सपोज एक स्टूडेंट का नाम और उसकी आईडी, वो डेटा है उस पर्टिकुलर स्टूडेंट के अबाउट। ओके, उस स्टूडेंट को डिफाइन करता है, उसके बारे में बताता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्रुप आइटम्स। व्हाट इज ग्रुप आइटम्स? डेटा आइटम्स व्हिच हैव सबऑर्डिनेट डेटा आइटम्स आर कॉल्ड ग्रुप आइटम। फॉर एग्जाम्पल, नेम ऑफ ए स्टूडेंट कैन हैव फर्स्ट नेम एंड द लास्ट नेम। ओके, पर्टिकुलर डेटा स्ट्रक्चर को ग्रुप आइटम्स में डिवाइड किया जाता है। जैसे आप एक स्टूडेंट का डेटा ले लीजिए, उसको हम डिवाइड कर सकते हैं फर्स्ट नेम एंड लास्ट नेम में। ओके, आई होप यू क्लियर द पॉइंट। नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है रिकॉर्ड। रिकॉर्ड कैन बी डिफाइंड एज द कलेक्शन ऑफ वेरियस डेटा आइटम्स। फॉर एग्जाम्पल, इफ वी टॉक अबाउट द स्टूडेंट एंटिटी, ओके, देन इट्स नेम, एड्रेस, स्कोर्स एंड मार्क्स कैन बी ग्रुप टूगेदर टू फॉर्म द रिकॉर्ड फॉर द स्टूडेंट। ओके, एक पर्टिकुलर स्टूडेंट को अगर हम एक डेटा समझें और उसके उसको एक एंटिटी समझकर बात करें, तो उसका नेम, उसका एड्रेस, उसका कोर्स एंड उसके मार्क्स, ये क्या है? ये पर्टिकुलर एक रिकॉर्ड है उस पर्टिकुलर स्टूडेंट के अबाउट। ओके, नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है फाइल। ए फाइल इज ए कलेक्शन ऑफ वेरियस रिकॉर्ड्स ऑफ वन टाइप ऑफ एंटिटी। फॉर एग्जाम्पल, इफ देयर आर 60 एम्प्लॉयज इन द क्लास, ओके, आई होप यू गेटिंग मी, then there will be 20 records in the related files where each record contains the data about each employees. Okay, so aap samajh gaye honge what is file. A file is a collection of various records of one type of entity. Okay, jahan different types of files aa jati hain, wahan hum us cheez ko mention karte hain as a directory. Okay, now we are talking about attributes and entity. An entity represent the class of certain objects. Okay, it contains various attributes. Each attribute represents the particular property of that entity. I hope you clear the point. What is attribute and what is entity? Next, jo terminology hai, last one, that is field. Field is a single elementary unit of information representing the attribute of an entity. Okay, kya hai field? Ek single elementary unit hai information की, okay, जो represent करती है
पर्टिकुलर एट्रीब्यूट ऑफ एन एंटिटी। ओके, नाउ इस लेक्चर में हम बात करेंगे व्हाट इज द नीड ऑफ डेटा स्ट्रक्चर। अब तक हम बात कर रहे थे डेटा स्ट्रक्चर की बेसिक टर्मिनोलॉजी क्या है, डेटा स्ट्रक्चर का इंटरेक्शन क्या है, बट अब हम बात करेंगे डेटा स्ट्रक्चर की नीड हमें क्यों है। ओके, चलिए फोकस करते हैं लेक्चर पर। एज एप्लीकेशन आर गेटिंग कॉम्प्लेक्स एंड अमाउंट ऑफ डेटा इज इंक्रीजिंग डे बाई डे, देयर आर मेनी अराइजेस ऑफ फॉलोइंग प्रॉब्लम्स। सो प्रोसेसर स्पीड, फर्स्ट प्रॉब्लम जो अराइज हुई जैसे जैसे डेटा इंक्रीज होता गया डे बाई डे, तो वो सबसे पहली प्रॉब्लम थी स्टूडेंट्स प्रोसेसर स्पीड। आपका जो प्रोसेसर है वो किस कम स्पीड से काम करने लगा था। सो पढ़ते हैं इसके बारे में। टू हैंडल वेरी लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा हाई स्पीड प्रोसेसिंग इज रिक्वायर्ड, बट एज द डेटा इज ग्रोइंग डे बाई डे टू द बिलियंस ऑफ फाइल्स पर एंटिटी, प्रोसेसर में फेल टू डील विद दैट मच अमाउंट ऑफ डेटा। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम डेटा साइंस। कंसीडर एन इन्वेंटरी साइज ऑफ 106 आइटम्स इन योर स्टोर। ओके, कंसीडर कीजिए इफ अवर एप्लीकेशन नीड्स टू सर्च फॉर ए पर्टिकुलर आइटम, इट नीड्स टू ट्रेवर्स 160 आइटम्स एवरी टाइम, रिजल्ट इज स्लोइंग डाउन टू द रिसर्च प्रोसेस। ओके, सो जो डेटा सर्च प्रोसेस थी वो भी आपकी स्लोइंग डाउन होने लगी थी। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम पर हम फोकस करते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम है मल्टीपल रिक्वेस्ट। If thousands of users are searching the data simultaneously on a web server, okay, then there are the chance that a very large server can be failed during that process, okay? जहां आपके सर्वर के पास मल्टीपल रिक्वेस्ट आती हैं स्टूडेंट्स, वहां पर क्या होता है, सर्वर फेल होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। सो इन ऑर्डर टू सॉल्व द अबव प्रॉब्लम्स डेटा स्ट्रक्चर्स आर यूज्ड। ओके, इन सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डेटा स्ट्रक्चर का यूज करते हैं। ओके, data is organized to form a data structure in such a way that all items are not required to be searched and required data can be searched instantly. Okay, ye line par aap focus kijiye. Data ko organize karna ek aisa data structure mein in such a way jahan all items jo required nahi hai wo search na ho aur jo particular item aapki requirement hai wo instantly search ho jaye. Okay, तो इस वजह से हम डेटा स्ट्रक्चर को एक स्ट्रक्चर में एक पर्टिकुलर डेटा को एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करते हैं। ओके, आई होप आपको अब तक का लेक्चर क्लियर है। अब हम बात करते हैं एडवांटेजेस ऑफ डेटा स्ट्रक्चर। ओके, सो फर्स्ट एडवांटेजेस ऑफ डेटा स्ट्रक्चर इज इफिशियंसी। ओके, फोकस ऑन दैट पॉइंट स्टूडेंट्स। इफिशियंसी ऑफ ए प्रोग्राम डिपेंड्स अपॉन द चॉइस ऑफ डेटा स्ट्रक्चर। फॉर एग्जाम्पल, सपोज we have some data and we need to perform the search for a particular record. In that case, if we organize our data in an array, we will have to search sequentially element by element. Okay, hence using array may not be very efficient here. There are better data structure which can make the search process efficient, like ordered array, binary search tree or hash tables. Okay, binary search tree, I hope aapne बाइनरी सर्च ट्री अपकमिंग लेक्चर्स में हम पढ़ेंगे एंड हैश टेबल्स भी। ओके, नेक्स्ट एडवांटेज है वो है रीयूजेबिलिटी। डेटा स्ट्रक्चर्स आर रीयूजेबल, दैट इज वन वी हैव इम्प्लीमेंटेड ए पर्टिकुलर डेटा स्ट्रक्चर वी कैन यूज इट एट एनी अदर प्लेस। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ डेटा स्ट्रक्चर कैन बी कंपाइल्ड इनटू लाइब्रेरीज व्हिच कैन बी यूज्ड बाय डिफरेंट क्लाइंट्स। ओके, सो रीयूजेबिलिटी इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट की इन डेटा स्ट्रक्चर। डेटा स्ट्रक्चर के बेसिस पर हम अपने डेटा को रीयूज कर सकते हैं और डिफरेंट क्लाइंट्स को सर्व कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा एडवांटेज है वो है एब्स्ट्रैक्शन। ओके, इन दिस डेटा स्ट्रक्चर इज स्पेसिफाइड बाय द एडीटी which provides a level of abstraction. What is ADT? ADT stands for Abstract Data Type. Okay, which provides a level of abstraction. The client program uses the data structure through interface only. Okay, without getting into the implementation detail. Data structure आपके प्रोग्राम को, आपके सॉफ्टवेयर को एक एब्स्ट्रैक्शन लेबल प्रोवाइड करता है स्टूडेंट्स, जिसकी हेल्प से जो आपका पर्टिकुलर क्लाइंट है वो सिर्फ आपके
इंटरफेस को एक्सेस कर पाता है और जो उसकी बैकएंड पे इम्प्लीमेंटेशन डिटेल्स हैं वो एक्सेस नहीं कर पाता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं डेटा स्ट्रक्चर क्लासिफिकेशन। आई होप फर्स्ट जो हम डेटा स्ट्रक्चर को क्लासिफाइड करते हैं स्टूडेंट्स वो करते हैं डेटा लीनियर डेटा स्ट्रक्चर्स में। ओके, आई होप आपको विजिबल है लीनियर डेटा स्ट्रक्चर। बात करते हैं व्हाट इज लीनियर डेटा स्ट्रक्चर। ए डेटा स्ट्रक्चर इज कॉल्ड लीनियर इफ ऑल ऑफ इट्स एलिमेंट्स आर अरेंज्ड इन द लीनियर ऑर्डर। इन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर द एलिमेंट्स आर सॉर्टेड इन नॉन हायरार्किकल वे means node tree structure, okay, where each element has the successor and predecessors except the first and last element, okay, जहाँ भी आप जो भी particular data structure आपका arrange है एक linear way में that's called linear data structure, okay, and here no allow for hierarchical way means for example tree structure, okay, now we are talking about types of linear data structure are given below. ओके, एरेज जो फर्स्ट एंड मोस्ट यूजफुल आपका लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है वो है एरे। आई होप आपने सी क्लासेस में आपके फर्स्ट और सेकंड सेम में एरे पढ़ा होगा। अब हम फिर से बात करते हैं एरे की। एंड एरे इज अ कलेक्शन ऑफ सिमिलर टाइप ऑफ डेटा आइटम्स एंड ईच डेटा आइटम इज कॉल्ड एन एलिमेंट ऑफ द एरे। ओके, ये एरे क्या है स्टूडेंट? बेसिकली एक कलेक्शन है सिमिलर टाइप ऑफ डेटा आइटम्स का। ओके, द डेटा टाइप ऑफ द एलिमेंट मे बी एनी वैलिड डेटा टाइप लाइक कैरेक्टर मींस स्क्वायर इंटीजर इंट फ्लोट और डबल। ओके, द एलिमेंट्स ऑफ एरे शेयर द सेम वेरिएबल्स नेम बट ईच वन कैरीज ए डिफरेंट इंडेक्स नंबर नोन एज सबस्क्रिप्ट। ओके, जो आपका एरे है स्टूडेंट्स वो इंडेक्सिंग करता है जीरो से एंड जहां तक का जितना भी आपने एरे उसमें लिया है इंटीजर पार्ट में वहां तक। ओके, बट जो एरे की इंडेक्सिंग होती है वो जीरो से होती है। ओके, द एरे कैन बी वन डायमेंशनल टू डायमेंशनल और मल्टी डायमेंशनल। ओके, द इंडिविजुअल एलिमेंट ऑफ द एरे एज आर दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ एरे सपोज A0, H1, H2। तो यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो एरे की इंडेक्सिंग स्टार्ट हुई है वो हुई है जीरो से। ओके, एंड कहाँ तक है? H99 तक। और जो यहाँ पर एज डिफाइंड होगी स्टूडेंट वो होगी 1 to 100। और यहाँ पर 1 को इंडेक्स किया गया है एज 0 से, 2 को इंडेक्स किया गया है एज 1 से एंड सो ऑन। और ये आपका एरे मूव करेगा एज 99 तक। आई होप यू क्लियर द टॉपिक। नेक्स्ट जो आपका लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है वो है लिंक्ड लिस्ट। लिंक्ड लिस्ट इज अ लीनियर डेटा स्ट्रक्चर व्हिच इज यूज्ड टू मेंटेन अ लिस्ट इन द मेमोरी। इट कैन बी सीन एज अ कलेक्शन ऑफ नोड्स स्टोर्ड एट नॉन कंटिजियस मेमोरी लोकेशन। ईच नोड ऑफ द लिस्ट कंटेन्स अ पॉइंटर टू इट्स एडजेसेंट नोड। ओके, लिंक्ड लिस्ट इज अ वेरी लास्ट टॉपिक ऑफ सिलेबस जिसको हम अपकमिंग लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। लिंक लिस्ट आप बेसिकली समझ लीजिए, लिंक लिस्ट एक लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है जो यूज किया जाता है एक लिस्ट को मेंटेन करने के लिए मेमोरी में। किस तरह से काम करता है, किस तरह से हम इसको सीन कर सकते हैं? एज ए कलेक्शन ऑफ नोड्स। लिंक लिस्ट बेसिकली कलेक्शन है नोड्स का जिसमें ईच नोड ऑफ द लिस्ट कंटेन्स ए पॉइंटर टू इट्स एडजेसेंट नोड। जहां एक पॉइंटर से एक पर्टिकुलर एडजेसेंट नोड जुड़ी होती है और इस तरह से एक लिंक लिस्ट तैयार होती है। ओके, नेक्स्ट जो आपका लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है वो है स्टैक। व्हाट इज स्टैक? स्टैक इज अ लीनियर लिस्ट इन विच इंसर्शन एंड डिलीशन आर अलाउड ओनली एट वन एंड कॉल्ड टॉप। ओके, सो स्टैक भी आपका एक लीनियर लिस्ट है लिंक लिस्ट की तरह से, बट यहाँ पर जो इंसर्शन होता है डेटा आइटम्स का और डिलीशन होता है वो सिर्फ एक एंड पर होता है और वो एंड होता है टॉप। It's also detailed topic in your syllabus. Now, stack is an abstract data type. Can be implemented in most of the programming language. Stack एक abstract data type भी है linear data type होने के साथ साथ. Okay, जब आप stack detail में पढ़ेंगे, आपको आने वाले lectures में पढ़ाया जाएगा, तो आपको समझ में आएगा stack ADT क्यों है. Okay, it is named as stack because it behaves like a real world stack. For example, piles of plate और deck of cards etc. क्यों stack को stack क्यों गया है, क्यों कहा गया है? Because
ये रियल वर्ल्ड में एक स्टैक की तरह वर्क करता है. सपोज फॉर एग्जांपल पाइल्स ऑफ प्लेट्स. ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे नेक्स्ट लीनियर डेटा स्ट्रक्चर की, दैट इज क्यू. क्यू इज ए लीनियर लिस्ट इन विच एलिमेंट कैन बी इंसर्टेड ओनली एट वन एंड कॉल्ड रियर एंड डिलीट ओनली एट द अदर एंड कॉल्ड फ्रंट. ओके, क्यू इज ऑल्सो ए लीनियर डेटा स्ट्रक्चर बट इन विच जहाँ डेटा जो इंसर्ट होता है वो उसको बोलते हैं जिस रियर एंड जहाँ से डेटा हम डिलीट कर सकते हैं डेटा आइटम उसको बोलते हैं फ्रंट. ओके, इट इज एन एब्स्ट्रैक्ट डेटा स्ट्रक्चर सिमिलर टू स्टैक. क्यू इज ओपन्ड एट बोथ एंड देयरफॉर इट फॉलोज फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मेथोडोलॉजी फॉर शॉर्टिंग द डेटा आइटम्स. ओके, अब तक हमने बात किया स्टूडेंट्स लीनियर डेटा स्ट्रक्चर के बारे में. अब हम इस लेक्चर में बात करेंगे नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर. ओके, जो आपका सेकेंड टाइप ऑफ डेटा स्ट्रक्चर होते हैं वो होते हैं नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर इन विच दिस डेटा स्ट्रक्चर डज नॉट फॉर्म ए सीक्वेंस. दैट इज ईच आइटम और एलिमेंट इज कनेक्टेड विद टू और मोर अदर आइटम्स इन ए नॉन लीनियर फॉर्म. ओके, द डेटा एलिमेंट्स आर नॉट अरेंज्ड इन सीक्वेंशियल स्ट्रक्चर. जो पर्टिकुलर डेटा आपका डेटा स्ट्रक्चर सीक्वेंशियल बिहेवियर नहीं है उसे आप मेंशन कर सकते हैं दैट इज नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट टाइप्स ऑफ नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर. फर्स्ट टाइप ऑफ नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर इज ट्रीज. ट्रीज आर मल्टी लेवल डेटा स्ट्रक्चर विद ए हायरार्किकल रिलेशनशिप अमंग इट्स एलिमेंट्स नोन एज नोड्स. ओके, ट्री एक मल्टी लेवल डेटा स्ट्रक्चर है जो कि एक हायरार्किकल रिलेशनशिप में शो होता है. स्टूडेंट्स उसमें मल्टीपल नंबर ऑफ नोड्स होते हैं. ओके, द बॉटम मोस्ट नोड्स इन द हायरार्की आर कॉल्ड लीफ नोड व्हाइल द टॉप मोस्ट नोड इज कॉल्ड रूट नोड. ईच नोड कंटेन्स पॉइंटर्स टू पॉइंट एडजेसेंट नोड्स. ओके, ट्री इज ऑल्सो ए डिटेल टॉपिक इन योर सिलेबस. वी आर covering in upcoming lectures. Tree data structure is based on the parent-child relationship among the nodes. Each node in the tree can have more than one children except the leaf nodes, where each node can have at most one parent except the root node. Trees can be classified into many categories which will be discussed later in this lecture. Okay? In this tutorial lectures. Okay? Now, नेक्स्ट जो आपका नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है वो है ग्राफ्स. ग्राफ्स कैन बी डिफाइंड एज अ पिक्टोरिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द सेट ऑफ एलिमेंट्स मींस रिप्रेजेंटेड बाय वर्टिसेस. ओके, ग्राफ बेसिकली आपका स्टूडेंट्स जो डिफाइन होता है वो पिक्टोरिकल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू हम डिफाइन कर सकते हैं रिप्रेजेंटेड बाय वर्टिसेस. ओके, कनेक्टेड बाय द लिंक्स नोन एज एज. जो आपका ग्राफ होता है उसमें दो चीजें होती हैं स्टूडेंट, आई होप आपको समझ में आया होगा अब तक. फर्स्ट वन इज वर्टिसेस एंड सेकंड वन इज एजेस. ओके, जिसके थ्रू आपके वर्टिसेस कनेक्ट होते हैं वो होता है एजेस. नाउ ए ग्राफ इज डिफरेंट फ्रॉम ट्री इन द सेंस दैट ए ग्राफ कैन हैव साइकिल व्हाइल द ट्री कैन नॉट हैव द वन. ओके, दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन ग्राफ एंड ट्री. सो ग्राफ आपका साइकिल कंटेन कर सकता है बट ट्री साइकिल कंटेन नहीं कर सकता. ओके, नाउ हम बात करेंगे ऑपरेशंस ऑन डेटा स्ट्रक्चर. फर्स्ट ऑपरेशन ऑन परफॉर्म ऑन डेटा स्ट्रक्चर इज ट्रेवर्सिंग. व्हाट इज ट्रेवर्सिंग? एवरी डेटा स्ट्रक्चर कंटेन्स द सेट ऑफ डेटा एलिमेंट्स. ट्रेवर्सिंग द डेटा स्ट्रक्चर मीन्स विजिटिंग ईच एलिमेंट ऑफ द डेटा स्ट्रक्चर इन ऑर्डर टू परफॉर्म सम स्पेसिफिक ऑपरेशन लाइक सर्चिंग और सॉर्टिंग. Okay, for example, if we need to calculate the average of the marks obtained by a student in 6 different subjects, we need to traverse the complete array of marks and calculate the total sum. Then we will divide the sum by the number of subjects, that is 6, in order to find the average. Okay, so this is the example for traversing. Next, jo operation perform hota hai in data structure, that is insertion. Insertion can be defined as a process of adding the elements to the data structure at any location. Next operation is, example of insertion is, if the size of data structure is n, then we can only insert n minus 1 data elements into it. Okay.
Next operation है deletion. The process of removing an element from the data structure is called deletion. Okay, means delete करना एक particular data item को in particular data structure से. We can delete an element from the data structure at any random location. If we try to delete an element from an empty data structure, then underflow occurs. Okay, जब हम particular data को add करते हैं या फिर insert करते हैं या delete करते हैं, वहाँ पर different type of flows condition arise होती हैं students. For example, underflow, overflow, etc. Okay. Next, जो हमारा operation perform होता है data structure पर, वो है searching. The process of finding the location of an element within the data structure is called searching. There are two algorithms to perform searching: linear search and binary search. And we will discuss each one of them later in this tutorial and lecture. Okay. Next, जो आपका operation perform होता है, वो है sorting. The process of arranging the data structure in a specific order is known as sorting. Okay, data structure के जो items होते हैं उन्हें एक particular specific order में arrange करना, वो ascending भी हो सकता है, descending भी हो सकता है, उसको हम बोलते हैं sorting. Okay, there are many algorithms that can be used to perform sorting. For example, insertion sort, selection sort, bubble sort, etc. Okay, and many more. And last operation for data structure is merging. And two lists, list A and list B of size M and N respectively, of similar type of elements, clubbed or joined to produce the third list. Means एक list A है, एक list B है, उन दोनों को हम join करते हैं, merge करते हैं, और एक list C prepare करते हैं. Okay, list C of sizes M plus N respectively. Then the process is called merging. I hope आपको सारे ऑपरेशन क्लियर हुए होंगे. Now let's wind up this lecture. अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. थैंक यू.